दोस्तों, ये टोपी वाला आदमी समुद्र से मछलियां पकड़ रहा होता है। तभी इसके कांटे में एक मछली फंस जाती है। फिर यह अपने साथी को आवाज देकर कहता है, भाई जल्दी से। तब उसके साथी कहता है, क्या हुआ भाई, क्यों इतना चीख रहे हो? तो ये मछुआरा कहता है, मेरे कांच में कोई भारी सी मछली फंस गई है। फिर इसका साथी जल्दी से यहाँ आ जाता है और दोनों मछुआरे रस्सी को खींचने लगते हैं। तभी लड़का कहता है, इतनी बड़ी मछली लग रही है, हम दोनों अकेले नहीं खींच पाएंगे। तभी इसका साथी कहता है, भाई मुझे यह मछली नहीं, कोई कीमती खजाना सा लग रहा है। तब यह लड़का कहता है, तू जल्दी से जा और किसी को बुला कर लिया। फिर इसका साथी वहां से चला जाता है। तभी यह दूसरा मछुआरा इन्हें देख लेता है और कहता है, लगता है इन्हें कुछ मिल गया है, मैं भी इनके पीछे जाता हूँ। फिर यह लड़का इस मछुआरे के पास आकर कहता है, भाई मैं आपकी कुछ मदद करूँ। तब ये मछुआरा कहता है, तू कब से किसी की मदद करने लगा? तो ये मछुआरा कहता है, भाई मैं अगर मदद करूंगा तो मुझे भी कुछ हिस्सा दे देना। फिर इस लड़की का साथी इस आदमी को लेकर आता है। तब यह आदमी कहता है, मुझे लगता है यह चीज बाइक से खींचती पड़ेगी। फिर ये सब बाइक से खींची लगते हैं, लेकिन अब पानी से कुछ ऐसी चीज निकली है जिसे देखने से पहले खाटू बाबा का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। फिर बोरी में बंधा हुआ